हेलो फ्रेंड्स, एक टर्निंग मिस्त्री में आपसे स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे पास एक ब्लूटूथ स्पीकर आया है, आप देख सकते हैं, जो कि काफ़ी बड़ा है। दोस्तों, ये चल रहा है बट इसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम है Welcome to connect with Landmark speaker. और इनमें लाइट भी The लगा है दोस्तों। Bluetooth device is ready to pair. आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी अच्छा लाइट भी लगा हुआ है। तो दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका जो चार्जिंग जैक था वो टूट कर गिर चुका है। ठीक है, तो बस इसमें दोस्तों इतना ही प्रॉब्लम है। तो चलिए हम इसको सबसे पहले खोल लेते हैं, उसके बाद इसकी चार्जिंग जॉक को ठीक करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, इसको मैं खोल चुका हूँ। तो दोस्तों हम सबसे पहले हमें इसके बोर्ड को निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों 2 स्क्रू दिए हुए हैं, उन दोनों स्क्रू को हम निकाल लेंगे एंड इस सभी के वायर्स को भी निकाल लेते हैं। ठीक है, एक एक करके मैं सभी इसके वायर को निकाल लेता हूँ। तो अभी हम इसके स्क्रू को निकालते हैं। तो दोस्तों ये निकल गया बाहर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये बाहर निकल चुका है। तो इसको भी मैं साइड पर रख देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर इसका जो चार्जिंग सॉकेट था, आप देख सकते हैं, यहाँ पर चिपका हुआ है। आप देख सकते हैं, ये जो चार्जिंग सॉकेट था वो यहाँ पर चिपका हुआ था। दोस्तों एंड देखते हैं, इसको ही लगा कर देखते हैं, इसी को ही हम लगा कर देखते हैं, लग पाएगा तो लगाएंगे, अगर नहीं लग पाएगा तो हम इसमें दूसरा लगाएंगे। ठीक है, दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी सारा धूल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ। एंड दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका जो चार्जिंग सॉकेट था, जो शोल्डर था, वो उखड़ चुका है। ठीक है, तो फिर भी दोस्तों हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं, मैं इसको साफ़ कर लिया हूँ, इसको मैं अच्छे से साफ़ कर दिया हूँ। तो दोस्तों अब हम इसमें इस पिन को लगाते हैं। दोस्तों इस जगह को हम सबसे पहले अच्छे से साफ़ कर लेंगे। ठीक है, तो इस जगह को मैं अच्छे से सोल्डिंग की मदद से साफ़ कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं, मैं इसके पिन को अच्छे से साफ़ कर दिया हूँ। तो दोस्तों अभी हम इसके पिन को लगाते हैं, चार्जर पिन को, एंड एक बार इसमें हम इस तरह से लगा कर देखते हैं ये फिक्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। दोस्तों इस पिन का 2 टांग है, और दोस्तों इस दोनों टांग आप देख सकते हैं, ये दोनों टांग बड़ा हो जा रहा है। और दोस्तों इस किट में, इस ब्लूटूथ किट में नहीं लग रहा है, इस ब्लूटूथ किट में फिक्स नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको हम फिक्स करेंगे। ठीक है, तो किस प्रकार से हम फिक्स करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि हम पिन के दोनों टांगों को सीधे कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। आप देख सकते हैं, इस पिन के दोनों टांग को मैं सीधा कर दिया हूँ। उससे क्या होगा दोस्तों कि हमें सोल्डिंग करने में आसानी होगा। उसमें फिक्स नहीं हो पा रहा है तो हम उसे सोल्डिंग कर कर बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं फटाफट से सोल्डिंग करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम इसको इस प्रकार से रख लेंगे। इसके पिन को मिलाकर सोल्ड करेंगे। ठीक है,
तो दोस्तों इसको मैं कुछ इस प्रकार से चिपका दिया हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं इसको मैं सोल्ड कर दिया हूँ। एंड अब इसके पॉइंट को सोल्ड करते हैं। उससे पहले दोस्तों हम इसमें पेस्ट लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इसको सोल्डिंग कर दिया हूँ। एक बार हम इसको टेस्ट कर लेते हैं कि इसमें चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले जो है वो जल रहा है। सॉरी, आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले दोस्तों आप जल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने चार्जर सॉकेट को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं एक बार इसको इसके बॉक्स पर लगा कर दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं इसके ब्लूटूथ किट को लगा चुका हूँ। तो एक बार दोस्तों हम इसको सीधे कर लेते हैं और आप देख सकते हैं इसका चार्जर पिन यहाँ पर लग चुका है। एंड इसको एक बार ऑन करके देखते हैं। Welcome to connect with Landmark speaker. The Bluetooth device is ready to pair. तो ठीक है दोस्तों, एंड इसको एक बार बंद कर देते हैं। एंड इसको एक बार चार्जर पर लगा कर देखते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसका जो रेड लाइट है वो जल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी किसी भी ब्लूटूथ किट का या फिर किसी भी ब्लूटूथ बॉक्स का चार्जर पिन को रिपेयर कर सकते हैं।